आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सबको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपना क्रोम ब्राउज़र का मीडिया साउंड ऑन कर सकते हैं। लाइक यहां पर आप अगर किसी भी वेबसाइट को ओपन करते हो, फिर वहां से आप सब जो है अगर ऑनलाइन लाइव यहां पर किसी भी म्यूज़िक को आप सब अगर प्ले करते हैं, तो फिर यहाँ पर प्ले करते टाइम यहाँ पर आपको मीडिया का जो साउंड है वो यहाँ पर सुनाई नहीं देता है। ठीक है, लाइक आप अगर फेसबुक वगैरह भी यहाँ पर चलाते हैं क्रोम ब्राउज़र के थ्रू, फिर भी यहाँ पर आपका जो है ऑडियो ऑन नहीं होता है, मीडिया साउंड यहाँ पर एनेबल नहीं होता है और आपको कुछ भी सुनाई नहीं देता है। ठीक है, बट दोस्तों आज इस वीडियो को अच्छे से देख लेना। दोस्तों यहाँ पर आप सब देख सकते हो, मैंने एक म्यूज़िक को प्ले किया हूँ और यहाँ पर प्ले करने के बावजूद भी यहाँ पर जो है कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। ठीक है, तो दोस्तों इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे यहाँ पर करना है, ए टू जेड प्रोसेस में आप सबको बताने वाला हूँ। दोस्तों 1 मिनट के अंदर अंदर आप आसानी से जो है क्रोम ब्राउज़र का जो वीडियो साउंड है वो यहाँ पर ऑन कर सकते हैं और यहाँ पर आप फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम या फिर किसी भी यहाँ पर वेबसाइट के अंदर आप सब अगर जाते हैं, वहाँ पर आपको अगर कोई भी यहाँ पर मीडिया वगैरह यहाँ पर देखने को मिलता है। ठीक है, तो फिर आप जो है उस मीडिया को प्ले करके अच्छे से सुन भी सकते हैं। ठीक है, और वो भी क्रोम ब्राउज़र के थ्रू। तो चलो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप सबको ए टू जेड प्रोसेस बता देते हैं कि कैसे यहाँ पर आप सबको क्रोम ब्राउज़र के थ्रू किसी भी मीडिया या फिर वीडियो को प्ले करने के बाद यहाँ पर मीडिया को ऑन करना है या फिर सुनना है। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले आप सबको क्या करना है, दोस्तों क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को जो है प्ले स्टोर के थ्रू जो है डाउनलोड कर लेना है। अगर डाउनलोड है तो सबसे पहले आप जो है यहाँ पर सर्च करके यहाँ पर आप सब जो है एक बार अपडेट कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पर अपडेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सबको एप्लीकेशन को जो है ओपन कर लेना है। दोस्तों एप्लीकेशन जैसे यहाँ पर ओपन हो जाएगा, फिर दोस्तों आप सबको यहाँ पर एक 3 डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अगर दोस्तों यहाँ पर मेन पेज के अंदर आ जाते हो तो फिर भी यहाँ पर आप सबको जो है 3 डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप सबको क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सबको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेटिंग्स का। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप सबको सेटिंग्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सबको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप सबको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा साइट सेटिंग्स का। तो दोस्तों यहाँ पर आप सबको साइट सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सबके सामने जो है बहुत यहाँ पर सारा जो यहाँ पर सेटिंग्स यहाँ पर ऑप्शन जो है आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप सबको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप सब देख सकते हो एक साउंड्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप सब देख सकते हो गाइज म्यूटेड यहाँ पर लिखा है। ठीक है, तो यहाँ पर म्यूट है और यहाँ पर मैं एक बार बैक करके आप सबको सुना भी देता हूँ, फिर दोस्तों मैं यहाँ पर एनेबल करके भी आप सबको दिखाऊंगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप सब देख सकते हो, यहाँ पर मैंने एक MP3 को यहाँ पर प्ले किया हूँ और प्ले करने के बाद भी यहाँ पर कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। ठीक है, अब दोस्तों मैं यहाँ पर वहाँ पर जाने के बाद उस सेटिंग्स के अंदर म्यूट को यहाँ पर जो है अनम्यूट कर देता हूँ। सेटिंग्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबको साइड सेटिंग्स के अंदर आ जाना है और दोस्तों नीचे आ जाने के बाद साउंड्स के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर म्यूट रहेगा, यहाँ पर आप सबको जो है ऑन कर देना है। तो ये जो है अनम्यूट हो जाएगा और अलाउ साइट टू प्ले साउंड का यहाँ पर ऑप्शन जो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा एनेबल हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर आप सबको एक बार बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सब जो है अभी आसानी से सुन सकते हो। ठीक है, यहाँ पर मैं प्ले के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप सब देख सकते हो MP3 अभी सुनाई दे रहा है। ठीक है, तो दोस्तों आप आसानी से जो इस सेटिंग्स को करने के बाद क्रोम ब्राउज़र का मीडिया साउंड एनेबल कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, फेसबुक या फिर किसी भी ब्राउज़र मतलब आप वेबसाइट को यूज़ करते हो तो फिर भी यहाँ वहाँ पर भी कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगा, आसानी से यहाँ पर आपको सुनाई देगा। ठीक है, तो आई होप गाइज आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को मस्ट टू मस्ट शेयर कर देना और हाँ दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को मस्ट टू मस्ट सब्सक्राइब कर देना।